ये सैमसंग का फ़ोन है A02s। इसमें साउंड की समस्या है, कोई भी साउंड नहीं बज रहा है, माइक स्पीकर या स्पीकर कुछ भी नहीं बज रहा है। तो इसमें ऑडियो आईसी ना होने के कारण ये समस्या आ जाती है। डायरेक्ट पावर आईसी से है सब कुछ, तो हमें इसकी पावर आईसी चेंज करनी पड़ेगी। इसे आराम से खोल लेते हैं पूरा। इसकी जाली को आप हॉट गन से भी उतार सकते हैं और कटर से काट भी सकते हैं। मैं तो कटर से काटूँगा, बहुत प्यार से काटनी है। पावर आईसी जो इसमें लगी हुई है वो है 8953 कॉलिकॉम है, तो इसे चेंज कर लेते हैं। पावर आईसी हमने लगा लिया है, अब चेक करते हैं साउंड हमारा बज रहा है या नहीं बज रहा। फ़ोन ऑन हो रहा है। थोड़ा टाइम लेगा ऑन होने में, फिर चेक करते हैं। ये देख सकते हैं आप, साउंड बजने लगा। थैंक यू।